हेलो एंड वेलकम टू परफेक्ट रसोई। दोस्तों, आज हमने बना के तैयार की है ये प्रॉपर ढाबा स्टाइल दाल तड़का, जो कि देखो देखने में कितनी सुंदर लग रही है। अगर आप भी बनाना चाहते हो ऐसी दाल तड़का तो रेसिपी में बने रहो, पूरी रेसिपी को ध्यान से देखना। इसके अंदर मैंने शेयर किए हैं कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स जिसके कारण आपकी दाल तड़का भी बहुत अच्छी बनेगी। तो चलो दोस्तों, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, दाल तड़का बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई गर्म होने रख देते हैं। इसके अंदर हम 2 बड़ी चम्मच के जितना रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे और जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, इसके अंदर हम ऐड कर देंगे 1 बड़ी चम्मच के जितना घी, वो भी हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। घी डालने से आपकी दाल तड़का बहुत टेस्टी बनती है, तो आप घी को यहाँ पे ज़रूर से ऐड करना। हम सीधा घी इसलिए नहीं यूज़ करते क्योंकि घी हमारा फिर जलने लगेगा, इसीलिए हम दोनों को कंबाइन करके यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। आप कुछ इसी तरह से दाल तड़का बना के देखना, आपकी दाल तड़का बहुत टेस्टी बनेगी। यहाँ हमने जीरा भी ऐड कर दिया, तकरीबन आधी चम्मच के जितना, उसे भी ऐड कर देते हैं और इसको भी हम एक बार क्रैकल हो जाने देते हैं। जैसे ही हमारा जीरा क्रैकल हो जाएगा, इसके बाद इसके अंदर हम सबसे पहले ऐड कर देंगे ये अदरक है मेरे पास 1 बड़ी चम्मच कटा हुआ, वो भी ऐड कर दो। साथ ही इसके साथ आपको ऐड कर देना है लहसुन, जो कि है बारीक कटा हुआ। इन दोनों चीज़ों को आप ऐड कर देना और इसको कुक कर लेना तकरीबन 5 मिनट तक के लिए, या कुल तब तक जब तक आपकी लहसुन और अदरक अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर के नहीं हो जाते। अब जैसे ही हमारे लहसुन और अदरक कुक हो जाएंगे, तब उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे अनियंस। तो ये मेरे पास 1 प्याज है बारीक कटी हुई, उसे हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो इसे भी ऐड कर देते हैं और एक बार चला लेते हैं अच्छी तरह से और कुक कर लेते हैं फास्ट फ्लेम पे 5 से 7 मिनट तक, या कुल तब तक जब तक हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन कलर की नहीं हो जाती। दोस्तों, पहले दाल तड़का जो बनता है ना, पहले दाल तड़के को वो दाल फ्राई की जाती है, देन उसके बाद ऊपर से उसके तड़का लगता है। तो अगर आप दाल फ्राई ऑर्डर करते हो तो आपको मैं बता दूंगा कि इस स्टेज पे आपकी दाल फ्राई बनके तैयार हो गई है। तो आप देख सकते हो प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन कलर की हो गई है। अब इसके बाद इसके अंदर हम ये टमाटर ऐड कर देंगे। ये 1 बड़े साइज का टमाटर है, वो भी ऐड कर देते हैं और इसे भी कुक होने के लिए रख देते हैं। तकरीबन 5 मिनट के अंदर ये भी कुक हो जाएगा। इसी के साथ हम इसके अंदर मसाले भी ऐड कर देते हैं। तो देखो दोस्तों, ये देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। आपको मैंने बोला था मेथी आलू के साथ ये दाल तड़का बना के देखना, आपको खाने का स्वाद बहुत अच्छा लगेगा। तो आप एक बार, अगर आपने मेरे मेथी आलू की रेसिपी नहीं देखी तो आप जाके चैनल पर जरूर से देखना। दोस्तों, अब जैसे ही टमाटर डाल दिए हैं तो इसके अंदर हम ऐड कर देते हैं सॉल्ट। तो सॉल्ट आप यहाँ पे ऐड कर देना अपने टेस्ट के अनुसार। आप ध्यान रखना, अगर आपने दाल में नमक डाला है तो यहाँ पे ध्यान से यूज करना। मैंने अभी यहाँ पे दाल में नमक नहीं डाला है। हल्दी ऐड कर देते हैं तकरीबन आधी चम्मच के जितना। साथ ही ऐड कर देंगे यहाँ पे धनिया का पाउडर 1 चम्मच के जितना। तो धनिया पाउडर भी ले लेते हैं, वो भी ऐड कर दे रहे हैं 1 चम्मच। ये सारे मसाले ऐड करने के बाद आपके इसके अंदर ऐड कर देना है यहाँ पे जीरा का पाउडर भी आप ले सकते हो और किचन किंग भी ले सकते हो। तो बेसिकली मैं क्या करूँगा ना, यहाँ पे कुछ मसाले और ऐड कर दूंगा जिससे मेरी दाल के अंदर आ जाएगा बहुत ही अच्छा टेस्ट। तो दोस्तों, आप देख सकते हो टमाटर भी गल रहे हैं, तो इसको भी थोड़ा सा किचन किंग भी हम ऐड कर देते हैं। किचन किंग ऐड करने से ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। एक बार मिक्स कर देते हैं इसको अच्छी तरह से और 1 से 2 मिनट तक के लिए कुक कर लेंगे ताकि मसाला भी अच्छी तरह से कुक हो जाए। आप इसको मैश कर देना टमाटर को, टमाटर भी अच्छी तरह से गल गए हैं। तो अब इसी स्टेज पे हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसको कुक होने के लिए रख देंगे 5 से 7 मिनट तक, या कुल तब तक जितना पानी आपने डाला है वो इवापोरेट हो जाए और सारा का सारा मसाला ऑयल रिलीज ना कर दे। आप देख सकते हो मसाले ने ऑयल रिलीज कर दिया। अब इसके बाद हम यहाँ पे ऐड कर देंगे ये दाल। अब देखो दोस्तों, मैंने यहाँ पे तुअर दाल यानी कि अरहर की दाल और मसूर की दाल और मूंग की दाल तीनों को इक्वल रेशियो में ले लिया है और उसको प्रेशर कुक कर लिया है। उसको आधे घंटे के लिए सोक किया एंड देन उसके बाद उसको 2 सीटी लगा ली है। उसे अब हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। तो एक बार मसाला चेक कर लेते हैं मसाला कुक हो गया कि नहीं। आप अगर ये तीनों दालों को मिक्स करके बनाओगे ना तो इसका टेस्ट आपकी दाल तड़का में बहुत अच्छा आता है। और दाल को आधे घंटे अगर हम पहले भिगा देते हैं तो उसका टेस्ट भी अच्छा आता है, दाल अच्छी गल भी जाती है। देखो, मैंने यहाँ पे ना तो इसके अंदर नमक डाला है ना तो हल्दी डाली है। अगर आप डालना चाहो तो डाल के भी कर सकते हो, पर मैं बेसिकली ऐसे ही उबालता हूं दाल को, तो हम इसे भी इसके में ऐड कर देते हैं। ये 1 कटोरी दाल है, ये हमने यहाँ पे ऐड कर दी। तीनों को इक्वल रेशियो में ले लिया है, 1/4 कप 1/4 कप 1/4 कप, और इस सबको मिक्स कर देंगे। अगर आपको दाल गाढ़ी लग रही हो तो आप तकरीबन इसमें 1 कप पानी ऐड कर देना। तो यहाँ पे हम 1 कप जितना पानी ऐड कर देंगे और दाल को कुक कर लेंगे तकरीबन 10 से 15 मिनट तक के लिए, जब तक दाल हमारी अच्छी तरह से कुक नहीं हो जाती।
अगर आप ध्यान देना सॉल्ट भी अगर आपको कम लगे तो आप ऐड कर सकते हो और इतने में हमारी दाल बनके तैयार हो जाएगी। तो देखो दोस्तों दाल में हल्का-हल्का उबाल आने लगा है और दाल अभी देखने में कितनी अच्छी लग रही है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हो अगर आप दाल तड़का नहीं बनाना चाहते। देखो दाल उबल गई, अच्छा इसके अंदर थिकनेस भी आ गई। अब इसके बाद ये दाल फ्राई बनके आपकी तैयार हो गई है। इसके अंदर हम थोड़े से हरा धनिया भी ऐड कर देंगे, जो कि दाल के अंदर देगी बहुत ही अच्छी खुशबू और दाल खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो देखो 1 चम्मच के जितना हरा धनिया बारीक कटा हुआ ऐड कर देते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरी दाल तड़का और भी सारी रेसिपीज़ भी पसंद आ रही हैं, तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे ज़रूर से बताइएगा कि आपको अगली कौन-सी रेसिपी मेरे से सीखनी है। मैं आपकी मदद करने के लिए बहुत कोशिश करता हूँ और सारी रेसिपीज़ जो होती हैं ना, वो ट्राइड एंड टेस्टेड होती हैं। मैं खुद उसे 4 से 5 बार ट्राई करता हूँ, तब जाके जब परफेक्ट टेस्ट आता है, तब मैं आपके पास ये रेसिपी लेके आता हूँ। तो आप देख सकते हो दाल भी कुक हो गई। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और दाल फ्राई बनके तैयार हो गई। बहुत अच्छी दाल बन रही है और 10 मिनट तक हमने इसे उबाला है और सारा का सारा ऑयल हमारा रिलीज़ हो गया है। तो देख सकते हो अच्छी लग रही है ना दाल देखने में दोस्तों। तो चलो दाल तड़का भी हम बना के तैयार कर लेते हैं। तो दाल को साइड में रख देते हैं और तड़के के लिए हम ले लेते हैं यहाँ तड़का पैन। तो ये ले लिया मैंने तड़का पैन और तड़के पैन को गर्म हो जाने देंगे हम और फिर इसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे ऑयल। तो सबसे पहले हमने 1 चम्मच के जितना ऑयल गरम कर लिया। ऑयल ऐड कर देंगे 1 चम्मच और आप यहाँ पे भी घी यूज़ कर सकते हो, तो 1 चम्मच के जितना घी भी आप गरम होने के लिए रख सकते हो। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसके अंदर, जब आप घी के अंदर लहसुन को कुक करते हो ना और तब तड़का लगाते हो, तो दाल तड़के का स्वाद बहुत अच्छा हो जाता है। तो आप देख सकते हो ऑयल हमारा गरम हो गया। अब इसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे लहसुन। तो ध्यान देना दोस्तों, दाल तड़के के लिए ऑयल अच्छा गरम होना चाहिए और तभी आपका ये दाल तड़का में जो तड़का है वो अच्छा लगेगा। आप देखो दोस्तों ऑयल गरम हो गया है। अब इसके अंदर हम 1 चम्मच के जितना बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे, यानी कि 6 से 7 कली लहसुन है, मैंने उसे चॉप कर लिया और यहाँ पे ऐड कर दिया। इसको डालने के बाद आप तुरंत गैस बंद कर देना और ज़्यादा कुक मत करना, नहीं तो लहसुन जल जाएगा, इसलिए थोड़ा-सा कुक कर लेंगे जब तक लहसुन गोल्डन ब्राउन कलर का नहीं हो जाता। आप देखो लहसुन का अच्छा सुनहरा कलर आ गया। यहाँ हींग ले लिए मैंने 1/4 टीस्पून के जितना और लाल मिर्च पाउडर भी ले लेंगे 1/4 टीस्पून के जितना। ये काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है हमने। हमने पहले जब हमने दाल बनाई उसके अंदर लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला है। तो आप देख सकते हो ये तड़का हमारा बन के तैयार हो गया। एक बार मिक्स कर देते हैं। बस ध्यान देना दोस्तों, जब आप लाल मिर्च ऐड करो ना तो ऑयल आपका थोड़ा ठंडा होना चाहिए। तो तड़का बन के तैयार हो गया दोस्तों, चलो सर्व करते हैं। यहाँ मैंने सर्विंग बाउल के अंदर अपनी दाल निकाल ली। दाल ऐसे भी देखने में बहुत टेस्टी लग रही है और चावलों के साथ ये खाने में बहुत स्वाद लगती है। आप ट्राई करके देखिएगा दोस्तों और कमेंट में मुझे बताइएगा। अब देखो इसके ऊपर मैं तड़का लगा दूँगा और आपके सामने सर्व कर दूँगा। देखो देखने में कितनी अच्छी लग रही है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। ट्राई कीजिएगा, ऐसी नई रेसिपी में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय दोस्तों।